भाई आए हैं हमारे पास। भाई कहाँ से आए आप? भाई धमेड़ा अड्डे से। भाई हमारे पास दमा अड्डे से आए। भाई ने हमारे पास फोल्डर डलवाया। भाई फोल्डर की फिनिशिंग चेक करके बताना कैसी लगी आपको। भाई एकदम A1 है। और जैसे कि हमने स्कीम चला रखी है कि फोल्डर डलवाओ गिफ्ट ले जाओ। भैया को हम गिफ्ट प्रोवाइड करेंगे। एक बर्ड्स गिफ्ट प्रोवाइड कर रहे हैं भैया जी, लीजिए। भैया जी आपको कैसा लग रहा है? भैया बहुत अच्छा लग रहा है। और हमारे दुकान का एड्रेस है नया गांव दमा अड्डा, मेन होली चौराहा, बुलंदशहर।